1 चम्मच शहद में थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा सौंठ का पाउडर दिन में 3 से 4 बार खा के आप बरसात से जुड़ी किसी भी बीमारी से, चाहे वो पेट की बीमारी हो या मतलब सर्दी जुकाम हो, उससे मुक्ति पा सकते हैं। अभी आपको लगेगा सिर्फ ये, बाकी चीजें मेरी रील में देखिए मैं क्या क्या खाने को मना करती हूँ। बरसात के दिनों में खासकर से हरी पत्तेदार सब्जियां बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उसमें कीटाणु बैक्टीरिया बहुत मात्रा में होते हैं। या तो जमीन के अंदर से निकलने वाली सब्जी खाइए, या जमीन से जो बहुत ऊपर है, जैसे पपीता लगता है, कच्चा पपीता खाइए, या आलू अरबी वगैरह ये चीजें खाइए। दही और मट्ठा, इस ये चीज और इनसे बनी हुई कोई भी चीज नहीं बिल्कुल खाएंगे। कब तक? सिर्फ बरसात में। उसके बाद बासी खाना बिल्कुल नहीं खाएंगे, ताजा बनाएं, आटा भी गूंथ कर ताजा बनाएं और ताजा खाएं। गेहूं का आटा गूंथ कर थोड़ी देर पहले रखना होता है दही में, जैसे कि हमने आपको बताया है। वो तो एक अपवाद है, एक्सेप्शन है, जहां पे आप दही का यूज कर सकते हैं। उसके अलावा इसबगोल रोजाना खाएं आपके, क्योंकि अभी धूप नहीं निकल रहा है, विटामिन डी का भी कमी हो गया है, तो इवैक्यूएशन मतलब पेट साफ होने में दिक्कत होती है। तो हाई इसबगोल खा सकते हैं हाई फाइबर के लिए, या जिस मात्रा में भी आप जिस फॉर्म में फाइबर खाना चाहते हो वो खाइए। मैं तो इसबगोल खाती हूँ, इजी है, तो उससे सारी पूर्ति हो जाती है। उसके बाद विटामिन डी का कैप्सूल, कोई भी अच्छा विटामिन डी, मैं तो अगर मेरे को खाना पड़ता है, वैसे तो गाय के घी में सभी प्रकार के विटामिन इंक्लूडिंग डी भी होता है, स्वर्ण भी होता है, सोना भी होता है, मैं तो वो खाती हूँ। फिर भी कभी जैसे आज 5-6 दिनों से नहीं धूप निकली है, तो एक अपराइज D360 के 1 हफ्ते में 1 बार खा सकते हैं आप। मेरी रील में मैं जितनी भी चीजें बताती हूँ वो सब फॉलो करेंगे दोस्तों, तो आप डॉक्टरों से तो मुक्ति पाएंगे ही, अपनी बीमारियों से भी मुक्ति पा जाएंगे। वैसे तो हमारे प्रोडक्ट्स हैं सपोर्ट में, लेकिन ये आप लोगों के लिए ट्रायल होता है। अगर आप इतना कर पाए तभी आप मेरे प्रोडक्ट्स के लिए एलिजिबल होंगे, क्योंकि वो बेशकीमती हैं। ऐसा नहीं कि आप बेशकीमती नहीं है, आप भी बेशकीमती है, तभी हम दिन भर से समय निकालकर आपके लिए एक रील रोजाना पोस्ट जरूर करते हैं। आशा करते हैं आपको पसंद आती हैं और यही जानकारी जिंदगी में अमल में लाएंगे, तो एक हेल्दी लाइफ 100 साल तक भी जी सकते हैं। शब्बा खैर, गुड नाइट, शुभ रात्रि।